लगा था कोई क्या है अजीबोगरीब। अपन डाल तो छटकी की रही चला पता है कभी गोली चला दे लगता था। हमें लगल अंदर जो लइकवा ना आर्मी के जवान गोली चलावत था। एक बछरू भैल तो मेजर ई जवान कभी कभी छोटी छोटी चीजें भी आपको डरवा देती है।